So hello friends, today we will discuss about the surface chemistry. So surface chemistry को मतलब हम दो parts में divide कर सकते हैं. एक part adsorption का है, दूसरा collider solution. ठीक है, तो collider solution को हम अलग से discuss करेंगे. आज जो हम adsorption topic को discuss करेंगे. तो आज के जो हमारे main points हैं इस lecture में, what is adsorption? ठीक है, सेकंड पॉइंट आपका है एब्जॉर्प्शन, एब्जॉर्प्शन एब्जॉर्प्शन और ओकुलेशन. तीसरा आपका टाइप्स ऑफ एब्जॉर्प्शन, ठीक है, फिजिकल एब्जॉर्प्शन, ठीक है, केमिकल एब्जॉर्प्शन, ठीक है, और जिन जिन डिफरेंट फैक्टर्स पे ये डिपेंड करते हैं उनको हमें डिस्कस करना है और इनके बीच में डिफरेंस को डिस्कस करना है. और चौथा आपकी आइसोटॉप्स ऑफ एब्जॉर्प्शन, ठीक है, जिसमें हम फ्रेंडलिक एब्जॉर्प्शन आइसोथर्म को डिस्कस करेंगे. तो ये सारे पॉइंट्स हैं जिनके बारे में हम डिस्कस करेंगे. एब्जॉर्प्शन एंड एब्जॉर्प्शन. सम टी एक्सीडेंटली फॉल्स व्हाइल यू स्टडी. The best option is to remove it immediately with tissue paper. The tissue paper sucks away the spill liquid immediately. If we had used an ordinary paper, the tea would not get absorbed completely. Tissue paper absorbs the liquid. An ordinary paper adsorbs a liquid. How are these two different? To answer this question, let us learn more on them. Let's understand adsorption and absorption a little better. Absorption is the passage of one substance into or through the bulk of another medium. The absorbed substance spreads to saturate the whole of the medium to form a solution. The mixing with the other medium's environment is so good that one fails to recognize its existence as the separate entity. In contrast, let's see what happens at adsorption. Adsorption is the adhesion or sticking together of molecules of a gas, liquid, or dissolved solids to the surface of a solid, or sometimes a liquid. The molecules are loosely held by the surface and can easily be dropped off. Now, let's see the differences between these processes. Absorption is seen in common day examples. Perfume spray is absorbed by our skin. Crispy finger chips turn soggy when comes in contact with air, as they absorb moisture from the air. One substance is well soaked into the medium. Let's see the case of adsorption. Here is the jar containing red dye dissolved in water. Look what happens when the solid carbon is dropped into the jar. We see that the red color has almost disappeared in the jar. But why this happens? Let's take a look. The charcoal pellet has minute pores on its surface that cause the color particles stick to it. The red dye undergoes a process
of adsorption. Now, on shaking or warming this jar, we get back the red color. Adsorption can be easily reversed by simply heating and it's transitory. When a substance is absorbed in a different medium, it is called absorption. Usually, absorption cannot be reversed by simple means, although it may be temporary. Now, let's focus on adsorption by carbon and some practical applications. We could use adsorption for such diverse things like in deodorizing air, in a refrigerator, decolorizing sugar solution, and in controlling excessive acidity. Activated charcoal and a gas mask attract toxic gas molecules allowing the person wearing the mask to breathe fresh air. में आपका एक सब्सटेंस लेते हैं, जैसे मान लो आपने चारकोल को लिया, उस पर गैसेस एब्जॉर्ब होती है, जिस पर होती है एब्जॉर्बेंट, और ये जो आउटर सरफेस पर गैसेस वगैरह सॉलिड की एब्जॉर्ब हो जाती है, इसको बोलते हैं हम एब्जॉर्बेंट। ठीक है, और आपका जो एब्जॉर्प्शन होता है, ये आपका सब्सटेंस अंदर यूनिफॉर्म बल्क स्पेस पे आता है। ठीक है, और जॉर्प्शन में क्या होता है कि आपका सवाल जॉर्प्शन इज इक्वल्स टू एब्जॉर्प्शन प्लस एब्जॉर्प्शन, ये तो है। और थर्ड टर्म जो हमने ओकुलशन बताई थी, ठीक है ना, ये ओकुलशन क्या होता है, सॉलिड ऑन सॉलिड सरफेस एब्जॉर्प्शन। ठीक है, तो एब्जॉर्प्शन एक जनरल फिनोमिना है जो आपका कोलाइडल सॉल्यूशन में भी होता है, कैटालिसिस में भी होता है, और मेडिकल केमिस्ट्री में भी ये सब चीजें इन्वॉल्व होती है, बायोलॉजिकल प्रोसेसेस में भी इन्वॉल्व होती है। तो आपका जो एड्सॉर्प्शन है वो एक इंपॉर्टेंट फिनोमेना है जिसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, और इसके पे बेस्ड आएगी जी में कई अच्छे अच्छे क्वेश्चन आए हैं। तो आपका ये जो है एड्सॉर्प्शन आउटर सरफेस पर जो होती है आपकी सब्सटेंस की कंसेंट्रेशन बढ़ जाती है जो एड्सॉर्बेंट होता है एड्सॉर्बेंट पे, एब्जॉर्प्शन में यूनिफॉर्म आ जाता है और एब्जॉर्प्शन में तीनों हो जाते हैं, और सॉलिड सरफेस पर होता है एब्जॉर्प्शन गैसेस का, तो उसको हम ओकुलशन बोल देते हैं। ठीक है, तो ये आपकी बेसिक बेसिक टर्म्स है, इनका आपने एनिमेशन भी देखा होगा एब्जॉर्प्शन का, और भी इसके बारे में डिस्कशन करा होगा। तो अब जो है हम आगे टाइप्स ऑफ एब्जॉर्प्शन के बारे में डिस्कस करेंगे, फिजिकल एब्जॉर्प्शन क्या होता है, केमिकल एब्जॉर्प्शन क्या होता है, किन किन फैक्टर्स पे कैसे कैसे डिपेंड करता है, और उनके डिफरेंसेस को डिस्कस करेंगे। The difference between adsorption and absorption. Adsorption is a surface phenomena. Absorption, it is a bulk phenomena. It occurs throughout the body of the material. Second, in this phenomena, the concentration on the surface of adsorbent is different from that in bulk. In this phenomena, the concentration is same throughout the material. Third, its rate is high in the beginning and then decreases till the equilibrium is attained. Its rate remains the same throughout the process. ये एब्जॉर्प्शन और एब्जॉर्प्शन में बेसिक डिफरेंस। सो वी नाउ वी विल डिस्कस द टाइप्स ऑफ एब्जॉर्प्शन। टाइप्स ऑफ एब्जॉर्प्शन, जो भी एब्जॉर्प्शन की फोर्सेस रिस्पॉन्सिबल होती है उनके लिए वजह से आपके दो टाइप्स के होते हैं, फिजिकल एब्जॉर्प्शन और एक केमिकल एब्जॉर्प्शन। फिजिकल एब्जॉर्प्शन आपका क्लियर रिस्पॉन्सिबल होती है वंडरवॉल फोर्सेस, ठीक है, जो मॉलिक्यूल्स में अट्रैक्शन के में लगती है, और इसमें केमिकल बॉन्ड।
तो आपका सबसे पहली बात तो ये समझनी चाहिए कि एडसॉर्प्शन एक स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है, यानी कि इसमें डेल्टा जी नेगेटिव। दूसरा, इनमें डेल्टा जी भी डेल्टा एच भी नेगेटिव होता है, लेकिन डेल्टा एस आपका ये भी नेगेटिव होता है, यानी एंट्रोपी जो होती है वो डिक्रीज हो रही होती है, ठीक है, एंथैल्पी भी डिक्रीज हो रही होती है। और जिस कंडीशन में डेल्टा एच इज इक्वल टू टी डेल्टा हो गया, ठीक है ना, वहां पर आपका इक्विलिब्रियम एस्टैब्लिश हो जाएगा। तो फिजिकल एडसॉर्प्शन में कोई खास स्पेसिफिसिटी नहीं होती, ठीक है ना, तो ये सभी गैसेस को पर एप्लीकेबल होता है, वाटर और फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, नेचर ऑफ एडसॉर्बेट पे डिपेंड करता है। यदि आपका एडसॉर्बेट आपका जो है उसका हाई क्रिटिकल टेम्परेचर है, ठीक है ना, यानी इजिली लिक्विफेबल है, इजिली लिक्विफाइड गैस है, तो वो आपका इजिली एब्जॉर्ब हो जाएगा। और ये रिवर्सिबल होता है नेचर में, ठीक है ना, मोर सरफेस एरिया ऑफ एब्जॉर्बमेंट का मोर आपका जो है आपका एब्जॉर्प्शन होगा। और इसकी जो एंथैल्पी होती है डेल्टा एच, ये 5 किलो कैलोरी के करीब होती है, या आप इसको कह सकते हैं 20-40 किलो जूल पर मोल भी होती है, ठीक है, 5-10 करीब ये होती है इनकी। तो ये जो है आपके फिजिकल एडसॉर्प्शन। तो अब जो है हम केमिकल एडसॉर्प्शन के पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे। तो इसमें आपके हाई स्पेसिफिसिटी होती है, क्योंकि केमिकल बॉन्ड किस किस के बीच में कैसा बनेगा ये उस पर डिपेंड करता है, ठीक है ना, कितना स्ट्रॉन्ग बनेगा, सब्सटेंस के नेचर पे डिपेंड करेगा। और केमिकल एडसॉर्प्शन आपका इरिवर्सिबल होता है, और सरफेस एरिया इसमें जितना ज्यादा हो ये सेम है लाइक फिजिकल एडसॉर्प्शन एडसॉर्बेंट का, उतना ही आपका एडसॉर्प्शन ज्यादा हो। एंथैल्पी इसमें काफी हाई होती है, जो आपकी 20-40 किलो कैलोरी पर मोल के बीच में होती है, तो काफी एनर्जी रिलीज होती है, एक डिस्टिंग्विश डिफरेंस है इन दोनों के बीच में। हमने x बाई एम और t के बीच ग्राफ लिए, t मीन्स टेम्परेचर प्रेशर कॉन्स्टेंट रखा, तो ये जो है x मतलब अमाउंट ऑफ जो मास ऑफ एडसॉर्बेट, m मास ऑफ एडसॉर्बेट है, ठीक है, इनके ग्राफ लिए। तो फिजिकल एडसॉर्प्शन में टेम्परेचर इंक्रीज करने पर जो है x बाई एम डिक्रीज होता है, तो लील चढ़ रहे प्रिंसिपल को फॉलो करता है, और इसमें जो x बाई एम है पहले इंक्रीज करता है बाद में डिक्रीज करता है, तो बाद में जब बहुत हाई टेम्परेचर कर देता है तब भी एडसॉर्प्शन का प्रोसेस होता है। पहले एक्टिवेशन एनर्जी कंसेप्ट लगती है, एक्टिवेशन एनर्जी कंसेप्ट में कि भाई मॉलिक्यूल्स जो है उनकी एक्टिवेशन एनर्जी टेम्परेचर इंक्रीज करने पे, मतलब जो एक्टिवेशन एनर्जी डिक्रीज हो जाती है, मॉलिक्यूल्स की अपनी ओवरऑल एनर्जी इंक्रीज हो जाती है। जैसे अभी मान लीजिए कि ये है और आपने टेम्परेचर करा तो यहां पर पहुंच गए मॉलिक्यूल, तो ये आपकी एक्टिवेशन एनर्जी डिक्रीज कर गई पहले से, तो रेट ऑफ रिएक्शन इंक्रीज कर जाती है, वही सेम फिनोमेना स्टार्टिंग में यहां भी होता है। तो दीज आर दी फिजिकल एब्जॉर्प्शन एंड केमिकल एब्जॉर्प्शन। अब इनमें जो है डिफरेंसेस हम उनको डिस्कस करें। तो फिजिकल एब्जॉर्प्शन और केमिकल एब्जॉर्प्शन के ही ये पार्ट है, डिफरेंसेस है। जो फिजिकल एब्जॉर्प्शन है कॉज्ड बाय इंटरमॉलिक्यूलर वैन डेर वाल्स फोर्सेस है, दिस इज कॉज्ड बाय केमिकल बॉन्ड फॉर्मेशन। फिजिकल एब्जॉर्प्शन डिपेंड्स ऑन द नेचर ऑफ गैस, इजिली लिक्विफेबल गैसेज आर एब्जॉर्ब इजिली, ये मच मोर स्पेसिफिक देन फिजिकल एब्जॉर्प्शन है। हीट ऑफ एब्जॉर्प्शन इज स्मॉल अबाउट 5 किलो कैलोरी, और हीट ऑफ एब्जॉर्प्शन इज लार्ज 2200 रहती है, और ये फोर्थ रिवर्सिबल है, और केमिकल एब्जॉर्प्शन इरिवर्सिबल है। तो ये जो है आपका ऑकर्स रैपिडली एट लो टेम्परेचर है, डिक्रीज विद इंक्रीजिंग टेम्परेचर है फिजिकल एब्जॉर्प्शन। केमिकल एब्जॉर्प्शन इंक्रीज विद इंक्रीज ऑफ टेम्परेचर एंड देन डिक्रीजेस। सिक्स्थ, इंक्रीज ऑफ प्रेशर इंक्रीज एब्जॉर्प्शन, डिक्रीज ऑफ प्रेशर कॉजेज डिसॉर्प्शन, जो आपका एब्जॉर्प्शन का उल्टा होता है दैट इज कॉल्ड डिसॉर्प्शन। और चेंज ऑफ प्रेशर हैज नो सच इफेक्ट, ठीक है। फिजिकल एब्जॉर्प्शन में फिजिकल एब्जॉर्प्शन फॉर्म्स मल्टी मॉलिक्यूलर लेयर ऑन एब्जॉर्बेंट सरफेस, ठीक है, एंड केमिकल एब्जॉर्प्शन फॉर्म्स यूनिमॉलिक्यूलर लेयर। लेयर द मोलैरिटी ऑफ एसिटिक एसिड रिड्यूस टू 0.49। कैलकुलेट द सरफेस एरिया ऑफ चारकोल एब्जॉर्ब बाय एसिड, ठीक है, एसिड
Each molecule of acetic acid, the surface area of charcoal is 3.01 into 10 to the power 2 meter square per gram. ठीक है, तो इस क्वेश्चन को पहले आप वीडियो स्टॉप करके खुद करने की कोशिश करिए, फिर इसका सॉल्यूशन देखिएगा. तो आपका जो एसिडिक एसिड है उसके मोल्स कितने थे? मिनिमोल्स 50 आ जाएंगे आपके आफ्टर एड्सॉर्प्शन. एसिटिक एसिड मिलीमोल्स इक्वल टू कितना 100 × 0.49 यानी 49 मिलीमोल रह जाएंगे. तो मोल्स ऑफ एसिटिक एसिड एड्सॉर्ब्ड दैट इज इक्वल टू क्या होगा आपका 50 − 49 यानी 1 मिलीमोल. ठीक है, और ये 1 मिलीमोल जो है आपका एड्सॉर्ब हो गया. ठीक है, ठीक है, तो आपका सरफेस एरिया ऑफ चारकोल, ठीक है, एड्सॉर्ब बाय ईच मॉलिक्यूल ऑफ एसिटिक एसिड. ठीक है, तो इसका सरफेस एरिया 1 ग्राम चारकोल का आपको रखा 3.01 × 10²² ने रखा है, और 1 मिलीमोल में मॉलिक्यूल्स कितने होंगे? 1 मोल में होता है 6.02 × 10²³ मिलीमोल को मोल में कन्वर्ट करने का फैक्टर ही हो गया. तो ये आपका रहेगा 5 × 10⁻¹. इसको आप सॉल्व करेंगे तो कितना जाएगा 90. ठीक है, तो रेट ऑफ फिजियल एड्सॉर्प्शन इंक्रीजेस विद, ठीक है, ये भी जेई में आया हुआ सिंगल ऑप्शन क्वेश्चन है, बिल्कुल ही आसान है, तो गेस कीजिए. ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर ए है. ठीक है, डिक्रीज इन टेम्परेचर से फिजियल एड्सॉर्प्शन इंक्रीज होता है. जैसे हमने आपको ग्राफ पता है ना, एक्स बाई एम टेम्परेचर इधर था, प्रेशर के साथ इस तरीके का आ रहा था, तो टेम्परेचर कम होता तो फिजियल एड्सॉर्प्शन. जेई में 2011 में क्वेश्चन है, मोर देन वन ऑप्शन का क्वेश्चन है, तो इसमें आपको देखना है कि सही फैक्ट कौन से है, ठीक है ना, तो गलत फैक्ट कौन सा है. तो वीडियो को पॉज करके आप खुद सोचिए, ठीक है ना, इतना एड्सॉर्प्शन आपने पढ़ लिया है, तो उसके बाद देखिए फिर आंसर. तो इसमें जो ए है और बी है और ए डी, ये इसके आंसर है. जो सी ऑप्शन है बिल्कुल गलत लिखा हुआ है कि फिजियल एब्जॉर्प्शन इंक्रीजिंग टेम्परेचर को डिक्रीज करता है, केम एब्जॉर्प्शन इंक्रीज करता है इंक्रीजिंग टेम्परेचर स्टार्टिंग में. तो ये सी फैक्ट आपका गलत लिखा हुआ, बाकी सारे फैक्चुअल फैक्ट्स हैं जो आपके करेक्ट आंसर. तो ये मतलब बड़ा टफ सा क्वेश्चन होता है, और इसमें आपको वगैरह भी करना चाहिए, करना पड़ेगा, क्योंकि आई आई टी एडवांस भी आप इसी तरीके क्वेश्चन दे रही है. ठीक है ना, ठीक है, और उसमें माइनस मार्किंग